बाय बाय करो स्टार्टिंग पॉइंट। इधर भी देखते रहो, हाँ आगे भी देखना पीछे भी देखना। आप उसका बीच में पकड़िए, बीच में हाँ। थोड़ा छोड़िए, थोड़ा लूज करिए, थोड़ा लूज करिए। सर आप थोड़ा पीछे आइए, थोड़ा पीछे, हाँ। चलो त्यत्रो चार्ज गरेर पनि चार्जै गर्नुमा हेरेको त यही एउटा मात्र लाइन, यही बोकेर आएछ। त्यस्तो नगरेर हुँदैन क्या त। एक्सक्यूज में डरना नहीं, हाँ स्विमिंग आता है। ये पानी में 1 मिनट भी नहीं रह सकता है। इतना स्पीड पानी है। आप लोग सिर्फ एंजॉय करिए, चिल्लाइए ना, ऐसा करिए। मैम एक्सक्यूज मी, मैम हेलो, हेलो मैम। सीधा खड़े रहना, सीधा स्ट्रेट, बॉडी को स्ट्रेट करना है। अभी तो धूप है ना, आनंद लगता है, धूप नहीं तो बहुत मुश्किल है। सर हेलो सर, सीधा बैठना उसके जैसे, ऐसा ऐसा नहीं है। राफ्टिंग फर्स्ट टाइम है सबका। ये बोट जैसा तो नहीं है ना, इसमें तो बहुत एडवेंचर करना पड़ता है। आर्मी ऊपर भेजिए सर आप। सही बैठे हम लोग ना, चारों लोग। भैया